अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, मैं आपका होस्ट, आपका दोस्त अख्तर अपनी यूट्यूब चैनल इनक्रेडिबल कश्मीर पे एक बार फिर खैर मकदम करता हूँ। और जैसा कि आप देख रहे हैं मेरे पीछे 2 दिन से काफ़ी स्नोफॉल हो रहा है यहाँ। हम इस वक्त नॉर्थ कश्मीर के बंगस रूट पर हैं हम अभी। और आप देख सकते हैं यहाँ पर अभी बर्फ़ काफ़ी गिरी हुई है और हम इसको जो एंजॉय करेंगे और मैं कोशिश करूँगा आप तक भी पहुँचाने के लिए। अभी हम यहाँ से जाएंगे, जो टूरिस्ट रिसेप्शन सेंटर है यहाँ पर, वहाँ तक हम जाएंगे और वहाँ के नज़ारे मैं आपको दिखाऊंगा। आप मेरे साथ बने रहिए। बस हो देखिए कितना ख़तरनाक है ये। ओहो, बहुत ज़बरदस्त। इधर आप देखिए गाइस, ज़बरदस्त डेंजर रोड है ये। ये हम इस वक्त जो है रिशवारी एरिया में चल रहे हैं। तो काफ़ी डेंजर है रोड, आप देख सकते हैं। इसमें कोहरा लगा हुआ है नीचे जो सड़क है, तो बड़ी मुश्किल हो रही है यहाँ पर। गाड़ी को ड्राइव कर रहा हूँ मैं अभी। व्यू OMG, बर्फ आप देख रहे हो, काफ़ी बर्फ है यहाँ पे। ये यहाँ के हमारे लोकल भाई हैं, इनसे भी बात करेंगे कि क्या ये मज़ा ले रहे हैं इस एरिया में। ये हमारे लोकल भाई जी जनाब। यार आप बताओ इधर का क्या एक्सपीरियंस है? आप इधर ही रहते हैं ना पटवारी? मैं जनाब पटवारी गांव में रहता हूँ। अच्छा। मैं सुबह वहाँ से निकला तकरीबन 10 बजे। अच्छा, तो 1 घंटा 1.5 घंटा लगे मेरे को तकरीबन लाफसा तक। अच्छा, काफ़ी मुश्किल है। मतलब गाड़ियाँ तो सुबह मिलती भी नहीं होंगी यहाँ नहीं, पर? सुबह थोड़ा जल्दी निकल गई मैं, लेट मेरा प्रोग्राम बना। जी। तब तक गाड़ियाँ निकल गई थी और तो कोहरा भी काफ़ी लगा है। कोहरा भी ज़्यादा था, मैं बड़ी मुश्किल से पहुँचा वहाँ तक। तो कार है यार, देखो हम पहुँच गए। इधर आएगा हमारे साथ 2 मिनट, फिर हम जाएंगे ऊपर। इसमें उठाएंगे थोड़ा सा महंगा। पहुँच गए हम फाइनली। ये हम गैस पहुँच गए अभी। देखो मज़ा आ रहा है इधर तो है, काफ़ी मज़ा है भाई। ये जो नीचे है ना, ये यहाँ पे हमें जाना है। थोड़ा सा तो ये यहाँ पर एक रेस्टोरेंट बना है इसके साथ में, तो जो फूड वगैरह यहाँ पर मिल जाता है। इतनी क्वालिटी तो नहीं है लेकिन फिर भी मतलब मिल जाता है। सो ये हम नीचे उतर रहे गाइस। बहुत मज़ा। यहाँ पे तो पूरा हेवन वाला सीन है। क्या सीन है भाई, देखो। बाकी बोलता है, इकबाल ने बोला है, अगर फिर दोस्त समीयस हमीयस। ये पहुंच गए हम गेट के अंदर। तो ये रहा हमारा। अंदर आ गए फाइनली रेस्ट हाउस में, ठीक है, जहाँ मैं बात कर रहा था। देखिए यहाँ के खूबसूरत नज़ारे, आप यकीन नहीं करेंगे, बहुत मज़ा है यहाँ पर। अभी स्नो में आकर के, ये तो एक सीज़न है ऐसा, और बड़ी मुश्किलों से जो मुझे लगता है पहली बर्फ़बारी ऐसी हुई है यहाँ पर, स्नोफॉल हुआ है। और हमें एंजॉय करना चाहिए ऐसी जगहों पर आकर। तो अभी आप बने रहिए आगे। और यहाँ पे बर्फ़ भी स्टार्ट होगी, धीमी सी बर्फ़ स्टार्ट हो रही है। स्टार्ट होगी, देखो बर्फ़ भी स्टार्ट होगी, कम दोबारा से स्टार्ट हो गया है काफ़ी। तो चलते हैं हम आगे के सफ़र पे। प्लान क्या है इसके बाद? आगे देखते हैं ना। अच्छा ठीक है। सो गाइज, आपने देख लिया। अभी हम बात कर रहे थे यहाँ पर जो एम्प्लॉयज़ है J&K टूरिज़म डिपार्टमेंट जो है उनकी तरफ से। बाकी आप देख लीजिए यहाँ ऊपर, देखो आप छत देखो, देखो छत में कितना ज़बरदस्त व्यू है ये। देखिए गाइज, मतलब ज़बरदस्त है ये, क्या बताऊँ। आइस का भी यहाँ पे लगा हुआ है वो सीन। देखिए आप, इसको शीशर गांठ भी कहते हैं ना कश्मीरी में, शीशर गांठ। हाँ मतलब आप देख सकते हो यहाँ पे कितना माइनस है अभी। बहुत ज़्यादा माइनस टेम्परेचर है यहाँ पर, आप यकीन नहीं करोगे। इसीलिए हमने ये टोपे वगैरह लगा रखे हैं। काफ़ी आपको लग रहा होगा हेल्दी, इतना नहीं हूँ मैं, पतला हूँ, लेकिन अभी मोटे कपड़े जो है पहनने पड़ते हैं भाई, आपको तो पता ही है। तो हम थोड़ा नाले की तरफ जाएंगे। तो हम थोड़ा नाले की तरफ जाएंगे नीचे। हाँ, ये जो रिवर है मावर रिवर, इसकी तरफ अब हम जाएंगे। और आप देखिए यहाँ से देखिए आप, जो बड़े बड़े जो पत्थर है बड़े बड़े, आप देखिए इनके ऊपर जो बर्फ़ की चादर है, कितना ज़बरदस्त एक यूनिक मतलब व्यू है ये। आप देख लीजिए। एंड
ओ सीढ़ी को पूरा आइस में लपेट लिया है। यहाँ पे ग्लेशियर वाली सूरत है अभी, है ना? क्या है मतलब बर्फ गिरने की वजह से। देखो भाई, अरे भाई क्या बताऊँ, मज़ा आ रहा है यार। बाप रे क्या हो गया था, मुझे तो समझ नहीं आया। चलो आ जाओ। और वो नहीं बोलते हर मुश्किल के बाद आसानी है, और ये रही आसानी। लुक एट दिस। तभी बोलते इसको हेवन ऑन अर्थ। ऐसे नहीं बोला इकबाल ने। अगर फिर दोस्त जमीयस, यहाँ पर डीसी साहब भी आए थे 2-3 दिन पहले। वो क्या इकबाल का शायर, अगर फिर दोस्त जमी आस्तो हमी आस्तो हमी आस्तो हमी आस्तो। तो इस वजह से ना ये पूरे पहाड़ वहाड़ सब लपेट पे लिए बर्फ में। ये देखो, लुक एट दिस। ये मेरे व्यूवर्स को ज़रूर दिखाओ कि ज़बरदस्त क्या नज़ारा है ये जो मतलब रिवर के बीच में जो बड़े बड़े जब कोई डिज़ास्टर या कोई ये सैलाब की शक्ल में आता है, फिर ये बड़े बड़े पत्थर आकर के रुक गए होंगे यहाँ पर। अब जब इसके ऊपर बर्फ़ की चादर है, अब देखिए इसमें कुछ यूनिक सा व्यू है ये। हाँ। और पानी तो वैसे भी अभी माइनस की वजह से कम बह रहा मतलब, लेकिन नहीं तो बड़ा रिवर है ये, काफ़ी खूबसूरत। और मछली भी इसमें काफ़ी खूबसूरत मछली है, इसमें लजीज मछली है। तो कल्चर है यहाँ के जो लोग हैं वो देखिए ऐसे लकड़ी के जो पुराने टाइप के जो मकान हैं, घर है, उनमें रह रहे हैं। आप देखिए, मैं जूम अभी बर्फ़ की चेयर है ये देखो। अब फाइनली हमने खुलवा दिया है। यहाँ पर बंदा नहीं था जो एम्प्लॉय था, अब हमने यहाँ पर खोल दिया। देखिए कितना शानदार जगह है ये। यहाँ पर आना चाहिए टूरिस्ट को और स्टे करना चाहिए। और ये हमारे भाई मिले यहाँ पर, बिलाल भाई, आपका जो है बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। थैंक यू सर। आप मुझे ये बताइए यहाँ पर कितने लोग रह सकते हैं, इंतजाम कितने लोगों का है यहाँ पर? तकरीबन यहाँ पर 7 रूम है। हाँ, यहाँ पर गेस्ट तकरीबन रह सकते हैं 15-20 एट ए टाइम। अच्छा 20 गेस्ट यहाँ पर रह सकते हैं नाइट स्टे। अच्छा, और उनका जो खाने पीने का इंतजाम वो यहाँ ही खुद बनाते आप हैं। खुद अपने से बनाते हो या अगर वो खुद भी लेकर आए आप बना कर देते हो? जी जी ठीक है। तो देखिए गाइस कितना ज़बरदस्त जो है लॉयल्टी है यहाँ पर, ज़बरदस्त जो है यहाँ पर इंतज़ाम मिल रहा है। तो मेरी जो है, मैं तो यही कहूँगा कि यहाँ पर बंदों को आना चाहिए, एंजॉय करना चाहिए। एडवांटेज सब फैसिलिटी है यहाँ, फैसिलिटियाँ सब है। अब मैं एक एक करके अब आपको हम रूम भी दिखाएंगे। ये तो यहाँ पर डाइनिंग हॉल है यहाँ पर, तो यहाँ के हिसाब से हाँ। तो डाइनिंग हॉल के बाद आप चलिए यहाँ मैं दिखाता हूँ आपको। ये देखिएगा, ओहो लाइट आ गई। वो यहाँ लाइट भी है भाई, देख लो लाइट भी है। ये देखो, ये यहाँ पर जो है एंट्री है, एंट्रेंस है ये, और ये गैलरी है। यहाँ से हम आएंगे, ये देखिए कितना ज़बरदस्त गेस्ट रूम है ये, देखिए गाइस। और ये सीटिंग का इंतज़ाम है, बाथरूम है। और ये यहाँ पर इनके वॉशरूम वगैरह काफ़ी अच्छा फैसिलिटी है। कोई मतलब वो काफ़ी अच्छा है, बहुत अच्छा है। देखिए इसी तरह से एक पूरे कमरे है इसी प्रकार के। तो यहाँ पर हम आएंगे, ये जो लोग आएंगे यहाँ पर, और ये देखिए आप, ये दोनों भाई हैं यहाँ पर जो सर्व कर रहे हैं। तो इन्हें भी हमें देखना चाहिए कि ये लोग जो बेचारे इतनी ज़्यादा सैलरी पर नहीं होते, हमें इनका भी ध्यान रखना चाहिए। तो बाकी आप बने रहिए, आगे भी हम दिखाएंगे कुछ आपको। ये देखिए कितना ज़बरदस्त यहाँ पर हम जो है, एक आपने पुरानी जो है बॉलीवुड फिल्मों में देखा होगा, यहाँ पर जो VIP लोग आते हैं, यहाँ थोड़ा आग जला कर रखते हैं, वो एक यहाँ का एक अलग नज़ारा, मज़ा लेते हैं यहाँ का, है ना? हाँ सर। जो पाथर बाकी आप दियो यार, ऐसा ठीक नहीं रहेगा। काफ़ी ज़बरदस्त। देखिए ये यहाँ पर हम लोग आए तो इनके देखिए आप, इनका कितना ज़बरदस्त जो है लॉयल्टी है। और ये ऐसे मौसम में, इस माइनस में यहाँ पर या चाय में देखता हूँ, वाह नंबर 1, बहुत ज़बरदस्त। चलो आप भी ले लो, चलो अदनान आप भी ले लो। हाँ अदनान, मज़ा कैसा है? माइनस में ऐसी चाय मिल रही बंदे को तो ओहो मतलब गाइस, मेरी आपसे रिक्वेस्ट ज़रूर है यही कि आप प्लीज़ अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों में, क्योंकि ये बहुत ही जो है इसमें इंफॉर्मेशन मिल रही है आपको रिलेटेड टूरिज़म, स्पेशली बंगस वैली के जो एरिया में है हम। इसीलिए जो है हम कोशिश कर रहे हैं कि ये वीडियो जो है बहुत लोगों के लिए फ़ायदेमंद होगी
और कुछ लोग हैं हो सकता है वो ऑलरेडी जानते हों, लेकिन स्पेशली जो बाहर से लोग आएंगे उनके लिए मुझे यकीन है कि ये जो हमारा आज का जो वीडियो है ये फ़ायदेमंद होगा। ओहो, तो ये मतलब आपका अंदर का रूम है अपना जहाँ पर ये स्टाफ रहता है। देखिए गाइस, लकड़ी वाली जो है बुखारी है ये, इसमें लकड़ी जलाई जाती है, ये देखिए। और लकड़ी के बाद ज़बरदस्त हीट है यहाँ पर। तो इस वक्त मुझे लगता है 30 डिग्री है इस रूम में, 30-35 डिग्री इस रूम में है। ये देखिए बिलाल साहब, ओहो हो ज़बरदस्त। सो गाइस, अभी हम यहाँ से निकल रहे हैं। आप देखिए अभी जो लाइट है वो भी, विजिबिलिटी भी कम हो रही है क्योंकि शाम का टाइम है अभी। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आया होगा। देखिए, चलो बिलाल भाई चलते हैं हम। ओके सर। थैंक यू भाई, आपने काफ़ी कोऑपरेट किया। देखिए बच्चे कैसे चल रहे हैं बर्फ़ में। ओहो देखिए बच्चे कैसे चल रहे हैं बर्फ़ में। ओहो बर्फ़ हो रही है भाई, स्नोफॉल हो रहा है। होप यू एंजॉय गाइस। ओहो हो, स्नोफॉल बहुत ही पता ना आपको कहाँ है? तेज़ी से हो रहा है। देखिए आप, क्या बोला था मैंने, कितनी बर्फ। सो व्यूवर्स, अभी मैं इजाज़त चाहूँगा क्योंकि अभी शाम हो गई है। उम्मीद करता हूँ आपको मेरा ये कंटेंट पसंद आया होगा, और शेयर और लाइक करना ना भूलिएगा। और इंशाल्लाह अगली वीडियो लेकर मैं जल्दी हाज़िर होऊंगा। तब तक के लिए खुदा हाफ़िज़।